ଚନ୍ଦ୍ରକ୍ଷେତ୍ର ଚନ୍ଦ୍ରଭାଗା, ସୂର୍ଯ୍ୟକ୍ଷେତ୍ର କୋଣାର୍କ, ବୁଦ୍ଧକ୍ଷେତ୍ର ସାକ୍ଷୀଗୋପାଳ, ବ୍ରହ୍ମକ୍ଷେତ୍ର ବ୍ରହ୍ମଗିରି, କିନ୍ତୁ ସୌରୀକ୍ଷେତ୍ର କେଉଁଠି? କେଉଁଠି ପୂଜା ପାଆନ୍ତି ସେହି ଶ୍ରୀ ମହାବୀର? ଏବଂ କାହିଁକି ଶ୍ରୀ ମହାବୀର ନାମରେ ଗାଁକୁ କରାଗଲା ନାମିତ? କେଉଁଠି ରକ୍ତ ରଞ୍ଜିତ ହୋଇଥିଲା ସେହି ଶ୍ରୀ ମହାବୀରଙ୍କ ଲାଞ୍ଜ? ଆସନ୍ତୁ, ଇଏ ସବୁ କିମ୍ବଦନ୍ତୀ ସାଉଁଟିବା ଏହି ଅଧ୍ୟାୟରେ। ओम मनोजपम मारुत तुल्य वेगम जितेन्द्रियम बुद्धिमतम वरिष्ठम वातात्मजम वानरजूत मुख्यम श्रीरामदूतम शरणम प्रपद्ये। मोर नाम ब्रज सुंदर बड़पंडा। ए भगवान हनुमान शिरुली महावीर आम बड़पंडा सेवक। प्रथम प्रसंग हूं ଏ ଗାଁଟିର ନାମ ହେଉଛନ୍ତି ଶିରୁଳି। ତେଣୁ ଏ ଶିରୁଳି ମହାବୀର ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି, କିନ୍ତୁ ପ୍ରକୃତରେ ପୁରୁଣା କିମ୍ବଦନ୍ତୀ ବା ବୟସ୍କ ଲୋକମାନେ ଯାହା ବି କୁହନ୍ତି, ଏହା ହେଉଛନ୍ତି ଶିରୁଳି ଶବ୍ଦ ଶନିଙ୍କ ଠାରୁ ହିଁ ଉଦ୍ଭବ ହୋଇଛନ୍ତି। ସୌରୀ କ୍ଷେତ୍ର ଇତି ଶିରୁଳି ବା ସୌରୀ ଦମନଙ୍କ କ୍ଷେତ୍ର ଇତି ଶିରୁଳି। ପ୍ରକୃତରେ ଇଏ ହେଉଛନ୍ତି ଆମର ଯେଉଁ ଶଙ୍ଖ କ୍ଷେତ୍ରଟି ଅଛି, ପଞ୍ଚକୋଶ ପରିମିତମ ଶଙ୍ଖ କ୍ଷେତ୍ରସ୍ଥ ବିସ୍ତାରମ। ଜଗନ୍ନାଥ ହେଉଛନ୍ତି ଶଙ୍ଖ ନାଭି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ବାୟବୀ କ୍ଷେତ୍ର ଅର୍ଥାତ୍ ଉତ୍ତର ଏବଂ ପଶ୍ଚିମ କୋଣ ନେଇ ଆମର ପ୍ରଭୁ ହନୁମାନ ଏଠାରେ ବିଦ୍ୟମାନ ଅଟନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ପ୍ରସଙ୍ଗ ଏହା ଯେ ପୂର୍ବରୁ ଏଠି ହନୁମାନ ନଥିଲେ, ଏ ହନୁମାନ ହେଉଛନ୍ତି ଆବିର୍ଭାବ ଏଠି ହେଇଛନ୍ତି। ନବପଞ୍ଚକ ରୂପଧାରୀ ହନୁମାନ ଆବିର୍ଭାବ ହେଇଛନ୍ତି। ଏ ଆବିର୍ଭାବ ହେବାର ବହୁତ କାରଣ ଅଛି, ଅର୍ଥାତ୍ ଏଇଟା ପ୍ରାରମ୍ଭରୁ ଥିଲା ସୌରୀ କ୍ଷେତ୍ର, ସୌରୀ ପୀଠ। ଶନି ଏଠାରେ ତପସ୍ୟା କରୁଥିଲେ। କୋଉ ତପସ୍ୟା କରୁଥିଲେ, କାହିଁକି ତପସ୍ୟା କରୁଥିଲେ, ଏହାର ସିଦ୍ଧାନ୍ତ ହେଉଛନ୍ତି ଶନି ଅବଶ୍ୟ ରାହୁ କେତୁଙ୍କୁ ନେଇ ଏ କ୍ଷେତ୍ରରେ ପ୍ରବେଶ କରିଥିଲେ। ଆମର ଯେମିତି ଦେଖିବା ବ୍ରହ୍ମଗିରି ଅଛନ୍ତି ଖାଣ୍ଡବ ବନ, ଏଇଟା ଥିଲା କଦଳୀ ବନ, ୟା ପରେ ଆମେ ସତ୍ୟବାଦୀକୁ ପଳେଇବା, ସିଏ ହେଉଛନ୍ତି ବକୁଳ ବନ, ପୁଣି ଆଗକୁ ପଳେଇବା ଏକାମ୍ର ବନ, ଏମିତି ଅନେକ ବନ ନେଇ ଇଏ ପ୍ରଥମରୁ ପରିଚିତ ମଧ୍ୟ ଥିଲା। ଏଠାରେ ଯେତେବେଳେ କଦଳୀ ବନସ୍ତରେ ଶନି ପ୍ରବେଶ କରନ୍ତେ, ଏଇ ସମୟରେ ଘଟଣା ହେଲା କ'ଣ ନା, ପୂର୍ବକୁ ଯଦି ଆମେ ଟିକେ ଫେରିଯିବା ତାହେଲେ ଦେଖିବା ଏ ଶଙ୍ଖ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଏମିତି ଏକ ସମୟ ଆସିଛି ଏ କଳିଯୁଗରେ ଯେଉଁଠାରେ କି ଜଗନ୍ନାଥ ପରମବ୍ରହ୍ମ ସ୍ୱୟଂ ଲୀଳା ଆଚରଣ କରିଛନ୍ତି। ଏ ଲୀଳାରେ ଯେତେବେଳେ ଜଗନ୍ନାଥ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରରେ ଶଙ୍ଖ ନାଭି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଥିଲେ, ସେତେବେଳେ ହନୁମାନ ଆମର ରହିଥିଲେ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରରେ ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କର ଦ୍ୱାରପାଳ ରୂପରେ। କିନ୍ତୁ ଅନେକ ଦିନ ଏଇଭଳି ରହିବା ପରେ ଜଗନ୍ନାଥ କ'ଣ କରିଛନ୍ତି, କିଛି ଗର୍ଭଗଞ୍ଜନ କରିଛନ୍ତି। କାହାର କାହାର ନା, ଏକ ତ ପକ୍ଷୀରାଜ ଗରୁଡ଼, ଚକ୍ରରାଜ ସୁଦର୍ଶନ, ଏବଂ ମହାଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କର ଗର୍ଭଗଞ୍ଜନ କରିବା ପରେ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ମନେ ପଡ଼ିଲା, ଯଦି ଶନି କଳିଯୁଗରେ, ଶନି ତ ନିଜେ ହେଉଛନ୍ତି କର୍ମଫଳ ପ୍ରଦାତା ଏବଂ ଦଣ୍ଡନାୟକ ନା, ସିଏ ଯଦି କଳିଯୁଗରେ ପ୍ରକୃତ କର୍ମଫଳ ଏବଂ ଦଣ୍ଡ ପ୍ରଦାନ କରିବେ, କଳିଯୁଗରେ କୌଣସି ପ୍ରାଣୀ ତିଷ୍ଠି ପାରିବେ ନାହିଁ ଏବଂ ସେମାନେ ମୁମୂର୍ଷୁ ହେଇଯିବେ। ତେଣୁ ଶନି ଭାରି ନ୍ୟାୟୀ ଏବଂ ଭାରି ସଚୋଟ, ସେ କାହାକୁ ବି ଛାଡ଼ନ୍ତିନି, ଅର୍ଥାତ୍ ତାଙ୍କର ପିତାକୁ ବି ଛାଡ଼ନ୍ତିନି, ମାତାକୁ, ପରିବାର ତାଙ୍କର ସେମିତି କିଛି ନଥାଏ। ତେଣୁ ସେ ଦାନବମାନେ ତାଙ୍କର ପ୍ରିୟ, ଦେବତାମାନେ ମଧ୍ୟ ପ୍ରିୟ। ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ଏହି କ୍ଷେତ୍ରରେ ପ୍ରବେଶ କରି ତପସ୍ୟା ଆଚରଣ କରନ୍ତି ଶନି, ଅର୍ଥାତ୍ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ଲୀଳାରେ ସଂଯୋଗ ହୁଅନ୍ତି, ସେହି ସମୟରେ କ'ଣ ହୁଏ ନା, ମାତା ଅଞ୍ଜନା ଖୋଜି ଖୋଜି ଆସିଲେ। ଅନେକ ଦିନ ଧରି ଦେଖା ହେଇନାହାନ୍ତି ପୁତ୍ରକୁ। ଯୁଗ ଧର୍ମ ନ୍ୟାୟରେ ସତ୍ୟ ସରିଗଲା, ତ୍ରେତୟା ସରିଗଲା, କିନ୍ତୁ କଳିଯୁଗରେ ଅର୍ଥାତ୍ ପୁତ୍ର ହନୁମାନ ଫେରି ଆସିବା କଥା, କିନ୍ତୁ ସେ ଅଟକି ଯାଇଛନ୍ତି ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରରେ ଏବଂ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ଧାମରେ। କ'ଣ କରିବେ,
କାହାକୁ କହିବେ ପୁତ୍ରଗୁଡ଼ିକୁ ଦେଖିଦେବେ ଏବଂ ସେ ତ ହେଉଛନ୍ତି ହନୁମାନ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ପାଇଁ ପାଗଳ ତେଣୁ ସେ ରହିଯାଇଛନ୍ତି ସେଠି ତେଣୁ ଖୋଜି ଖୋଜି ଆସିଲେ ଏଠି ଯେତେବେଳେ ରତ୍ନଚିରା ନଦୀ ୟାର କିମ୍ବନ୍ତୀ ଅଗାଧ ଅଛି ରତ୍ନଚିରା ନଦୀ କାହିଁକି ହେଲା ଏଠି ସୀତାକୁଣ୍ଡ ମଧ୍ୟ କାହିଁକି ହେଲା ଅର୍ଥାତ୍ ସୀତାପ୍ରଦ ତ ହାର ପଡ଼ିକି ଗର୍ତ୍ତଟିଏ ସୃଷ୍ଟି ହେଲା ଏହିଠାରୁ ଜଳଧାର ସ୍ରବିତ ହେଲା ଏବଂ ଯୋଉ ଜଳଟି ଗତି କରି ଆମର ଭାର୍ଗବୀକୁ ଲାଗିଲା ଏ ନଦୀର ନାମ ରତ୍ନଚିରା ନଦୀ ହେଲା ଏବଂ ଚିରାରତ୍ନ ପଡ଼ିଥିବାରୁ ନଖଦାନ୍ତରେ ହନୁମାନ ଭିଡ଼ିକିରି ତାକୁ ଚିରିକିରି ପକେଇଥିବାରୁ ଇଏ ରତ୍ନଚିରା ନଦୀ ମଧ୍ୟ ହେଇଥିଲା ତେଣୁ ସେ ଜଳ ଯେତେବେଳେ ସ୍ପର୍ଶ କରିଦେଇଛନ୍ତି ମାତା ପୁତ୍ର ଭାବ ମୋହ ଆସିଲା ତେଣୁ ବସି ପଡ଼ିଲେ ଏହି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଅର୍ଥାତ୍ ଆଗରେ ଅଛନ୍ତି ବିଶଲ୍ୟକରଣୀ ବୃକ୍ଷ ତାର ମୂଳରେ ବସି ପଡ଼ିଲେ ତପସ୍ୟା ଆଚରଣ କଲେ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ସ୍ତୁତି କଲେ ମହାଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କୁ ସ୍ତୁତି କଲେ ମୋ ପୁଅକୁ ମୋ ପାଖକୁ ଫେରେଇ ଦିଅ ଇଏ କ୍ରିୟାରେ ଅର୍ଥାତ୍ ମାତା ଅଞ୍ଜନାଙ୍କର ତପସ୍ୟାରେ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହୋଇ ମହାଲକ୍ଷ୍ମୀ ବାରମ୍ବାର ଆଳ ଦେଖାଉଛନ୍ତି ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ହେ ପ୍ରଭୁ ମୁଁ ଇଏ ବୀରର ଗୁଙ୍ଗୁଡ଼ି ଶବ୍ଦରେ ଶୋଇପାରୁନି ତାକୁ ଟିକେ ପଠେଇ ଦିଅନ୍ତୁ ଜଗନ୍ନାଥ ଟିକେ ମୁରୁକି ଆସି ଦିଅନ୍ତି ତେଣୁ ମା ନା ଦୟା ଅର୍ଥାତ୍ ତାଙ୍କର ଆସିଯାଏ ଗୋଟେ ମାଆର ଦୁଃଖକୁ ସିଏ କେବେ ବହୁଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରତୀକ୍ଷା କରିପାରିବେନି ଜଗନ୍ନାଥ ମନେ ମନେ ଚିନ୍ତା କରନ୍ତି ନାହିଁ ସେ ସମୟ ଆସୁ ଏମିତି ବି ସମୟ ଆସିଲା ଅର୍ଥାତ୍ ଯେତେବେଳେ ଏଇ ଅଞ୍ଜନାଙ୍କର ତପସ୍ୟା ସ୍ଥଳରେ ଶନି ରହି କାରଣ ଶନି ମଧ୍ୟ ଏମିତି ପିଲାଦିନେ ଅର୍ଥାତ୍ ଆମର ଅଞ୍ଜନାଙ୍କୁ ନେଇଥିଲେ ସୂର୍ଯ୍ୟଲୋକକୁ ସେଠି ହନୁମାନ ଶନି ଦୁଇ ଜଣ ବାଲ୍ୟାବସ୍ଥାରେ ସୂର୍ଯ୍ୟଲୋକରେ ରହିଯାଇଥିଲେ ଅନେକ ଦିନ ବିତେଇଥିଲେ ଏବଂ ମାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଶନି ନେଇଯାଇଛନ୍ତି ସେଠି ଅଞ୍ଜନାଙ୍କୁ ଏ ମା ଅଞ୍ଜନା ଏଇ ପିଲା ଦୁଇ ଜଣଙ୍କୁ ବହୁ ଆନନ୍ଦରେ ନିଜେ ହାତରେ ଖୁଆଇ ଦେଇଛନ୍ତି ପାଳି ପୋଷିଛନ୍ତି ତେଣୁ ଶନି ଜାଣିଛନ୍ତି ଶନି କହିଲେ ଆହା କି ଭାଗ୍ୟ ତେଣୁ ଏହି ସମୟରେ ଟିକିଏ ମାଆର ସେବା ବି କରିଦେବି ମୋତେ ବି ମୁକ୍ତି ମିଳିଯିବ ମୋର ଆତ୍ମସନ୍ତୁଷ୍ଟି ଆସିଯିବ ତେଣୁ ଏହା କହି ଭାବି ରାହୁକେତୁଙ୍କୁ ଧରିକିରି ଏଠି ମଧ୍ୟ ସେବା କରିଛନ୍ତି ଅନେକ ଦିନ ଏବଂ ଅନେକ ଦିନ ତପସ୍ୟା କଲା ପରେ ଯେତେବେଳେ ଜଗନ୍ନାଥ ଶୁଣୁନାହାନ୍ତି କିନ୍ତୁ ଶନି ତ ଭାରି କ୍ରୋଧିତ ଦେବତା ଶୁଣିବେନି କାହା କଥା ତେଣୁ ଭାରି କ୍ରୋଧିତ ହେଇଗଲେ ଏବଂ କହିଲେ କାଲି ସକାଳୁ ଅଛି ମହାବିଷୁବ ପଣା ସଂକ୍ରାନ୍ତି ମୁଁ ଅଢେଇଆ ଦୃଷ୍ଟି ଦେବି ଜଗନ୍ନାଥ କ୍ଷେତ୍ରକୁ ଅର୍ଥାତ୍ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିରକୁ ଯେତେବେଳେ ଅଢେଇଆ ଦୃଷ୍ଟି ଦେବା କଥା ମନରେ ବିଚାର କଲେ ସେ ତ ଅନ୍ତର୍ଯ୍ୟାମୀ ଜଗନ୍ନାଥ ଜାଣିଗଲେ ଆଉ ଚିନ୍ତା କଲା ରେ ସମୟ ଆସିଗଲା ଏହି ସମୟରେ ହେ ହନୁମାନ ତୁମେ ଆସନ୍ତା ରାତ୍ର ଶେଷରେ ମହାବିଷୁବ ପଣା ସଂକ୍ରାନ୍ତି ଯୋଉ ପ୍ରବେଶ କରିବ ତା ପୂର୍ବ ରାତ୍ରିରୁ ଶେଷ ରାତ୍ରରେ ତୁମେ ଯାଇ ଅଢେଇ ପାଉଣ୍ଡରେ ଯାଅ ଶନି ଅଢେଇଆ ଦୃଷ୍ଟି ଦେବ ନା ତୁମେ ଅଢେଇ ପାଉଣ୍ଡରେ ଯାଅ ଏବଂ କଦଳୀ ବନସ୍ତରେ ଆବିର୍ଭାବ ହନୁମାନ ତାହା ହିଁ କଲେ ପହଞ୍ଚିଗଲେ ଏଠି ଯେତେବେଳେ ଦିବ୍ୟ ସ୍ୱର୍ଣ୍ଣମୟ କାନ୍ତି ଝଟକି ଉଠିଲା ଆଲୋକିତ ହେଇଗଲା ରାହୁ କେତୁଙ୍କ ସହିତ ଶନି ଫାଇଟ୍ ହେଇଗଲା ସଂଗ୍ରାମ ହେଇଗଲା କିନ୍ତୁ ଯେ ଶନି ଜାଣିଛନ୍ତି ଇଏ ମୋର ତ ହେଉଛନ୍ତି ବାଲ୍ୟସଖା ହନୁମାନ ଇଏ ମୋତେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବ କିନ୍ତୁ ହନୁମାନ ମାତଙ୍ଗ ଋଷିଙ୍କର ଅଭିଶାପ ବଳରେ ସେ ଜାଣିପାରୁନାହାନ୍ତି ଇଏ ମୋର ବାଲ୍ୟସଖା ଶନି ବୋଲି ଫାଇଟ୍ ହେଉଛି ଶନିଙ୍କୁ ପାଦ ତଳେ ପକେଇ ଦେଉଛନ୍ତି ପାଦ ତଳେ ପକେଇ ଦେଇ ବିଧା ପରେ ବିଧା ପ୍ରହାର କରିବାରେ ଲାଗିଛନ୍ତି ତେଣୁ ଦେଖିବେ ଗୋଟିଏ ହାତରେ ଅର୍ଥାତ୍ ଦକ୍ଷିଣ ହାତରେ ବଜ୍ର ଧରିଛନ୍ତି ବଜ୍ର ଉଛେଚି ଦେବେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଅକ୍ଷୟ କଟାର ତାଙ୍କର ସୃଷ୍ଟି ହେଇଛନ୍ତି ବାମ ହସ୍ତରେ ତେଣୁ ଅକ୍ଷୟ କଟାରରେ ଛେଦନ କରିବେ ଏବଂ ଯେତେବେଳେ ଶେଷ ମୁଷ୍ଟି ପ୍ରଦାନ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଏବଂ କହୁଛନ୍ତି ଇଷ୍ଟ ସ୍ମରଣ କର ଯେତେବେଳେ ଶନି କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ଇଷ୍ଟ ସ୍ମରଣ କରିବା ପାଇଁ ସେ ମା ଅଞ୍ଜନାଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ କରୁଛେ ହେ ଅଞ୍ଜନା ରକ୍ଷା କର ହେ ଅଞ୍ଜନା ରକ୍ଷା କର ବୋଲି ଅଞ୍ଜନା ଧାଇଁ ଆସୁଛନ୍ତି କ'ଣ ହେଲା ମୋ ଶନିର ତେଣୁ ସେହି ସମୟରେ କଣ ହଉଛି ନା ହଠାତ୍ ଆସିକିରି ଦେଖି ଦଉଛନ୍ତି ଅଞ୍ଜନା ଯେ ଶନିଙ୍କ ଉପରେ ଦଣ୍ଡାୟମାନ ହେଇଛନ୍ତି ପୁତ୍ର ହନୁମାନ ମୁଁ ଏତେ ତପସ୍ୟା କରିକିରି ଏଇ ବେଶରେ ଦେଖୁଛି ଯେ କ୍ରୋଧରେ ପଞ୍ଚମୁଖ ବାହାରି ସାରିଲାଣି ତେଣୁକରି କଣ କରିବି କଣ କରିବି ଚିନ୍ତା କରି ଗୋଟେ ଜାବୁଡ଼ାରେ ପକେଇ ଦେଉଛନ୍ତି ଅଞ୍ଜନା ତାଙ୍କ ମୁଖ ବୁଲି ଯାଉଛି ଗୋଟିଏ ନେତ୍ର ଆସିଯାଉଛି ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରକୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ନେତ୍ର ପଡ଼ିଯାଉଛି ଦକ୍ଷିଣ ଦିଗ ଲଙ୍କାକୁ ତେଣୁ ବିବ୍ରତ ହେଉଛନ୍ତି ହନୁମାନ ଏହି ସମୟରେ ଗୋଟିଏ ଜାବୁଡ଼ାରେ ମଧ୍ୟ ସେ ପଞ୍ଚମୁଖ ବି ଛିଟିକି ପଡୁଛି
पांचटी मुख, पांचटी मुखर गोटे कपी मुख रही आ चारोटी मुख चतुर्दिग को खसी पड़ू। बराह मुख उत्तर को खसी पड़ू, बटेश्वर हो जाऊ, से सब ईश्वर हो जाऊ शंकर। किंतु हनुमान पार्श्व देवता कहीं शंकर भगवान हमें ना, तेणु एठारे पार्श्वरे अच्छा आमर बटेश्वर अच्छा, हटेश्वर हय मुख खसी पड़ुंट, हटेश्वर ही जाऊँच, नरसिंह मुख खसी पड़ुंट, नटेश्वर ही जाऊँच, जटायू मुख खसी पड़ुंट, जटेश्वर ही जाऊँच। तेणु एठारे कहा जाए आमर कारिकारे अच्छी पूर्व कारिकारू पढ़ाऊँ पोथीगत कथा, बलंश प्रबलंशैव हटकम विघ्नराजकम दुर्गांश पार्वतीशैव गंगा जमुनैर जुतम सौरी अनळकम शैव द्वारपाल समुसे। द्वारपाल पूजा अच्छी, पूर्व रोचान बल प्रबल, दक्षिण रोचान हटकेश्वर विघ्नराज, पश्चिम रोचान दुर्गा पार्वती, उत्तर रोचान गंगा जमुना जोड़ी होकर अच्छा। तेणु ये तो पार्श्व देवता नुहति, जो आम महादेव चतुर पार्श्व रही। तेणु आपातत यहाँ किंवदंती स्वतंत्र, ये स्वतंत्र किंवदंती द्वारपाल माने एठारे अवस्थान कर द्वारपाल देवता। तेणु ए क्षेत्र को शनि प्रथम थिले, शनि परे हनुमान आसिले, ये हनुमान थिले जगन्नाथ धाम रे, सी आसी एठी उपस्थित हेले जगन्नाथ ये लीला निर्देश क्रम, ए सबू लीला बिना परमात्मा बिना निर्देश रे हेनी, एवं ए सबू लीला होचंती स्वतंत्र, ता यार किंवदंती आहुरी अगाध अछंती। आमे तो कहिबा विशेषज्ञ मान को निवेदन करिबा, से आहुरी गवेषणा करिकरी काहिबे किछि अछि या भितरे। तेणु करी एठार किंवदंती स्वतंत्र अछि, ये होचंती नवपंचक मूर्ति। आ जेते बेले मा कहउचंती ए हनुमान तुमे उठि जाओ तांका उपर, किंतु शनि जाणी जाउचंती, कारण से अष्टनिधि अष्टसिद्धि नवनिधि प्राप्त होती हूँ सूर्य शिष्य हनुमान एवं शनि, दुई जन शिष्य एवं शनि हूँ पुत्र सूर्य। किंतु यही समय माँ कर कहते उठी जा, शनि निवेदन करे माँ से कथा कहतु ना, ये जो बेस आम जो बेसरे मूर्ति रूप से दंडायमान अच्छा, मो ऊपर हनुमान दंडायमान अच्छा, ये हूँ परमात्मा इच्छा। कलियुग में मु प्रकृति में भक्त मान को दंड दे पारि ना, जे कि जगन्नाथ भक्त जे कि हनुमान भक्त मुझे दंड दे पारि ना, ये परमात्मा इच्छा। तेणुक मुठ भगवान इच्छा रे मुठ चाबी हनुमान आ शनि दिजा चाबी गले, अर्थात सी जुगधर्म रक्षक हनुमान सी चाबी गले शनि रही गले, एवं शनि रही गले, अर्थात शनि कलियुग अंत हेले एठू शनि उठिबे एवं हनुमान उठिबे। तेणु से तो आम श्रीक्षेत्र आज पर्यंत शंख बाजुनि, कारण ये हनुमान तार मूल किंवदंती। जेतेबेले कलियुग घोर कलियुग आसला, सेतेबेले भीतत्रस्त होकरी कलियुग कौन कला ना, हनुमान को डरे, हनुमान को डरती। हनुमान कौन कले ना, महाशैल ऊपर को उठिले, नीलांचल पर्वत ऊपर को उठिले, सेतेबेले महाशैल रु महाशंख को उत्पाटन करी जेतेबेले बादन कले, शंख नादर प्रभाव रे कलियुग भीतत्रस्त होई ब्रह्मांग पाकु गले। ब्रह्मा सेठ कहले कलियुग कहले, हे ब्रह्मा मते वर्तमान कलियुग जुगधर्म करने दौना, शासन करने सुजोग दौना, आप एक बुझु। ब्रह्मा आसिले हनुमान विनती कले, हे हनुमान तुम्हें जुगधर्म रक्षक, तेणुक तुम्हें जहा कर ठीक नुहे, कारण तर कलियुगर जुगधर्म से ही कर, तेणुक तुम्हें कलियुग में मौन रुह, ता कर्म करने दि। आते ब्रह्मा कहले जेते कलियुगर अंत हम, तुम्हें जो महाशंख को धारण कर कलियुग को डरौ, कलियुग डरी से महाशंख को पुणी थे उत्थापन कर, शंख को बादन कर, कलियुगर अंत हम एवं शुभ आगमन हम, सत्यर शुभ शुभ आगमन हम। तेणु से आज पर्यंत श्रीक्षेत्र शंख बाजुना, तेणु ये ठाकुर जगन्नाथ संस्कृति सहित जड़ित अच्छा, परंपरा स्वतंत्र,
गजपति महाराजा निर्देश समस्त परंपरा गुड़िक परिचालित तो हुए ये एबेकार ठाकुर नुह ये कौन सिंहासन बस ना स्वरूप नवपंचक अटे नौ हाथ लंबा एवं पांच हाथ चौड़ा विशिष्ट मूर्ति तेणु बाम हस्त धरी वज्र दक्षिण हस्त धरी शैल एवं बाम हस्त धरी अक्षय कटार गदा सुप्त कर रखी तेणु ये हूँ शनि दंडायमान ये गाँ टी अर्थात शनि को यठार दमन कर शनि हेतु ये गाँव राम पचरे नामकरण सौरी क्षेत्र इति सुरुली सौरी मर्दन क्षेत्र इति सुरुली सौरी दमन क्षेत्र इति सुरुली तेणुक बर्तमान आम लोकलोचन आज सुरुली महावीर बोली तेणु गाँ ना को आटाच कर प्रकृति हूँ सौरी हनुमान श्रीमंदिर रीतिनीति सहित रही प्रभु श्री महावीर संपर्क श्री महावीर पीठ से समान भाव होता है रीतनीति महाविष्व पणा संक्रांति जो दिन कि प्रभु श्री महावीर जन्म जयंती पालन होता है अंचलवासी विश्वास रही अंचल कृषक इष्ट देवता प्रभु श्री महावीर पीठ से प्रथम चूड़ा भोग कर कृषक मान परंपरा रही विश्वास रही भक्त टीए प्रथम चूड़ा घसा भोग कले प्रभु पाखे वर्ष तमाम फसल भल हो अंचलवासी मन में विश्वास रही एथिपाई महाविष्व पणा संक्रांति दिन एटी श्री महावीर पीठ से लक्षाधिक भक्त भिड़ जमी थाए मतुलित बल धामम हेम शैलावदेहम धनुजवन कृशानम ज्ञानिनाम अग्रगण्यम सकल गुण निधानम बानराणामधीशम रघुपति प्रिय भक्तम बात जातम नमामि रघुपति प्रिय भक्तम बात जातम नमामि रघुपति प्रिय भक्तम बात जातम नमामि जय श्री महावीर। हनुमान जी एठी जेतला 1235 ख्रीष्टाब्द राजा द्वितीय अनंग भीमदेव ये मंदिर को प्रतिष्ठा कले प्रतिष्ठा करिवा परे यार नीतिकांति करागला ये जो नीतिकांति जगन्नाथ मंदिर जगन्नाथ संस्कृति सत ये नीतिकांति प्राय सामंजस्य यार रही केमिति ना जगन्नाथ तीन धूप छ अवकाश हुए आमर मध्ये से तीन धूप छ अवकाश हुए तीनोटी धूप जो रहिला सकाळो मंगल आरती समाप्त होला परे सीधा सड़क बल्लभ दीप करा जाए बल्लभ दीपरे धूपरे हनुमान जी महाराज उखुड़ा भोग हनुमान जी महाराज लगे उखुड़ा भोग से खाती तो बल्लभ दीप सरीगला सका धूप दीपहर धूप ए दीटा का धूप मिसिकर हुए दीपहर समय प्रायतः साढ़े गोटे रु साढ़े दीटा भितर धूप हुए यही धूपरे अन्न डालमा खीरी खटा अदाई को खेचेड़ी एवं बड़ एंडूरी पिठा हनुमान जी पाखे भोग कराए नैवेद्य को समर्पण कराए जेहेतु जगन्नाथ बड़ खिया कहले हूँ वीर बज्रंगवाली गिरीश्वर महादशा अजयपाद पिनाकी अपराजिता हनुमान जी महाराज हनुमान जी महाराज पाखे प्रचुर परिमाण में ये भोग हैला रात्रि धूप अन्न एवं डालमा अन्न डालमा दिया जाए अन्न डालमा नैवेद्य समर्पण करागला परे बड़ श्रृंगार बेश जो हुए बड़ श्रृंगार बेश सरपुड़ी भोग करा जाए सरपुड़ी भल गुआ घी सरपुड़ी प्रस्तुत करा जाए एवं लड़ू महाप्रसाद एवं सरपुड़ी भोग करा जाए था हनुमान जी ये जो नीतिकांति ये बहु पुरातन बहु प्राचीन नीतिकांति लोककथा अच्छी जे प्रायत छक जो पूरी राजा छ अंक चली से समय ये नीतिकांति प्रचलित अच्छी तो विभिन्न प्रकार नीतिकांति सरला दशहरा बसंत पंचमी रामनवमी ये मध्य हनुमान जी अलग सेवा अच्छी दोल पूर्णिमा ये समय हनुमान जी जो चलती प्रतिमा अच्छा से चलती प्रतिमा ये नगर भ्रमण करती नगर भ्रमण करकी नगर में पूजा खाती ये नीति मध्य रही अच्छे बसंत पंचमी रामनवमी दिन रामनवमी वेदिकी जाती से भोगरा करा जाए दशहरा दिन
दशहरा बेदिक जाती सेठी मध्ये भोगराग करा जाय थाय हनुमान जी जो रहिला कटारी बड़ कटारी से कटारी रे काकुड़ी को छेद पकाई जाय थाय से छेद पकाइला परे से काकुड़ी को लोक प्रसाद रूप में पाइले वर्ष सारा तांकर जेते ग्रहारिष्ट अछि सब ग्रहारिष्ट खंडन होय थाय एबिला नीतिकांति हनुमान जी अछि या सब भितर सबुठ आउरी बहुत भल एवं रमणीय नीतिकांति होची चंदन जात चंदन जात रे हनुमान जी भीतर चंदन करा जाए बहिर्चंदन मध्य करा जाए थाए भीतर चंदन चंदन कुंड पाखरे करा जाए थाए बहिर्चंदन बाहर करा जाए बाहर चंदन जात करा जाए थाए बहिर्चंदन 21 दिन धरी हनुमान जी जो अंजना सागर रहिला ए अंजना सागर रे नौका विहार करा जाए थाए ए अंजना सागर रे नौका विहार करा जाए सकाळ समय रे गोटे थरो नौका विहार करा जाए रात्र समय रे तीन थरो नौका विहार करा जाए एवं या ये जो चंदन जात एबे आरंभ हबो अक्षय तृतीया रो आरंभ होई जो दिन आम रथ काठ अनुकूल हुए से अक्षय तृतीया रु आरंभ हबो चंदन जात आरंभ होगी 21 दिन भौरी बोली कहा जाए भौरी दिन कौन हुए ना 21 घेरा भ्रमण करते 21 घेरा नौका भ्रमण हुए हनुमान जी महाराज 21 घेरा नौका भ्रमण पर नीतिकांति समाप्त होता है बाकी एबे आसी जाऊँ हनुमान जी जन्मदिन महाविष्णु संक्रांति पणा संक्रांति गोटे दिन पूर्वर इटि गोटे एक प्रकार सुना खड़िका लागर जात अनुष्ठित हुए जोटा कि हनुमान जी देहरे श्रीरुण महावीर देहरु बकल सब छड़िया जाए था। से बकल छड़ेला हनुमान जी महाराज जमती सत दिय जमती सत मनीष तांकर शरीर पूरा लाल पड़ जाए ये एवं से बकल को विभिन्न प्रकार लोक विभिन्न मांगलिक कार्य जो कार्यटी साधित हो न से कार्य लगे था जमती आमर अच्छी ना से रोग हरे सब पीरा जपत निरंतन हनुमत बीरा जिते प्रकार रोग अच्छी जिते प्रकार दोष अच्छी जिते प्रकार कष्ट अच्छी से कष्ट को हरण करने हनुमान जी से जो देहर बकल से बकल को नहीं लोक ताबिज कर हाथ में मुदी कर पिंधि था महाविष्णु संक्रांति पणा संक्रांति दिन ओडिया ओडिया जाति तार नववर्ष पालन करें एवं से ही दिन कौन हुए ना हनुमान जी जन्मदिवस ए ओडिया जाति से जन्मदिवस हनुमान जी जन्मदिवस को नववर्ष रूप पालन कै से दिन बहुत धूमधाम रे पालन हुए पणा संक्रांति विभिन्न प्रकार भोग राग जी जुआड़ विभिन्न प्रकार भोग सब आनी था फल मूल भोग सब लग हुए ता भितर सबुठ एवं अति श्रद्धार भोग अति मनमोहकर भोग अति सुगंधित भोग हूँ चूड़ा घसा चूड़ा गुंड नड़िया गुड़ गुजराती गोलमरीच तापर आम जुआणी ये पड़िकी तार गोटे मिश्रण होई एवं काजू खिशमिश ये जिनसर मिश्रण होई महम चहच बासना होता है चूड़े से भोगटी तैयारी होता है चूड़ाहसा भोग एठाकर शिरुण महावीर चूड़ाहसा भोग बहुत प्रसिद्ध यही चूड़ाहसा भोग जोबले कृषक भाई तार धान को अमल कर दे थाए नूतन धान ता घरे थाए सुखासुखी करी धान अमल करते पेशवाक जाए पेशवा पूर्वर नूतन धान चूड़ा मो प्रभु मो इष्ट देवता हनुमान जी पाखे लगवाई से चूड़े गुंड करके चूड़ा घसा ये आयारी कै ना मोर बिलर मो क्षेत्र प्रथम धान सृष्टि होता चूड़ा से चूड़ा हनुमान जी महाराज पाखे लगे से चूड़ा मो बिलर प्रथम धान रिच्छी भोग हनुमान जी पाइबे जद्वारा कि मोर क्षेत मु कृषक भाई जो चलुची सदा सर्वदा जहाँ उपर निर्भर करे ये भारत बर्षर मेरुदंड जी चाषी से चाषी मैंने कौन करती ना क्षेत्र में नूतन फसल निर्मित चूड़ा घसाटा को तैयारी कर जो चूड़ा घसा कि ये बहुत फेमस ये चारिपट ये चतुर्दिग चूड़ा घसा चली थाए साई भितर भी चूड़ा घसा चली थाए लोक प्रायत से दिन चूड़ा नूतन धान चूड़ा को भोग करती से नूतन धान चूड़ा भोग समाप्ति पर हनुमान जी महाराज विभिन्न प्रकार धूप थाए से दिन धूप कराए मंगला आरती पूर्वर
लड़ू महाप्रसाद आसिक लगे एवं मंगला आरती पर पर जो धूप हुए से धूप से धूप पूर्व से धूप पूर्वर बा धूप समय धूप सरला हनुमान जगन्नाथ महाराज महाप्रसाद जोटा कि अमृत सामान से महाप्रसाद आसिक समर्पण होता है से महाप्रसाद जहाँ कि हनुमान जी बहुत श्रद्धार सहित बहुत आकांक्षार सहित अन ठीक अच्छे हनुमान जी महाराज की जय जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम। प्रभु श्री महावीर आविर्भाव ठार मनापुर गही रे महावीर लांज आविर्भाव पर्यंत तमाम अलौकिक घटना विषय आपण मान तो शुणिले आशा करिबु प्रभु बजरंगी बाली दर्शन करी सानिध्य लाभ करथिबे किंतु जेतेबे प्रभु बजरंगी बाली श्रीग्राम आविर्भाव होइतिले तापरे बरुणे अभिमुखे यात्रा करथा महावीर लांज मनापुर गही रे आविर्भाव होइला महावीर से अलौकिक दृश्य लांजरे बाजी लंग रक्त रंजित होता मनापुर गहीर जो कि आज पर्यंत पूजा करवासी महाविश्व पणा संक्रांति सजय हो श्रीग्राम और मनापुर महावीर लांजर पीठ महाप्रभु को दर्शन करेंगे लक्षाधिक भक्त प्रभु महिमा करुणा आविर्भाव संपर्क आपण मान निश्चिंत भाव किछि ना किछि बुझी थिबे आशा करिबु प्रभु दर्शन करी निश्चिंत सानिध्य लाभ करथिबे ब्रह्मगिरि रु कालुचरण साहू अर्गस न्यूज़।